मेजर इमलियाकम केटजर, 4th बटालियन, 4th गोरखा राइफल्स। 9 जून 2018 को मेजर इमलियाकम केटजर आतंकवादियों द्वारा बरसाई जा रही भारी गोलीबारी का सामना करते हुए उनके बिल्कुल नजदीक पहुंच गए। आपने प्रथम आतंकवादी के बहुत नजदीक जाकर बहु ग्रेनेड लॉन्चर से उस पर निकट से हमला करते हुए उसे मार गिराया। उसके बाद आपने बड़ी ही चतुराई से दूसरे आतंकवादी की ओर बढ़कर उसकी गोलियों की बौछार में अपने जीवन को खतरे में डालकर अदम्य साहस दिखाते हुए उसके सिर में गोली मार दी। एक अन्य आतंकवादी की उपस्थिति महसूस होने पर आपने अपने जीवन को पुनः खतरे में डालकर तीसरे आतंकवादी को भी ढेर कर दिया। मेजर इमलियाकम केटजर